गाइज वेलकम वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हो आप सब? आई होप आप सब भी अच्छे होंगे। सो गाइज आ गई हूँ मैं एक चैलेंज के साथ ही आई हूँ गाइज। सॉरी मेरी वीडियो आती नहीं है रेगुलर। मैं पहले ही बताती रहती हूँ कि मेरे पास टाइम की थोड़ा कमी रहती है, तो मैं वीडियो थोड़ा लेट ही पोस्ट करती हूँ, लेकिन पोस्ट करती हूँ ज़रूर। सो गाइज, तो आज मैं आप लोग के लिए एक रिक्वेस्ट लेकर आई हूँ। आई होप आप लोग को पसंद आए, क्योंकि ये जो रिक्वेस्ट है एक आई थी स्नीजिंग की भी आई थी कि मेरी तो मैं सो गाइज, तो मैं आज का वीडियो शुरू करूँगी। मेरा वीडियो आज का वही स्नीजिंग चैलेंज होने वाला है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग से रिक्वेस्ट है, अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जो पास में बेल आइकन है उसे भी प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों के पास पहले आ जाएगी। सो गाइज, फिर से मेरी वीडियो लेट आएगी क्योंकि मैं फिर से बिहार लौट के वन सेकेंड जा रही हूँ। और इस बार कोई फेस्टिवल नहीं है, बट जान ही रहे ना कि अब लगन मैरिज का टाइम सब आ गया है, जो शादी का टाइम घूमने का। तो रिलेटिव में शादी है तो वहाँ पे मैं जा रही हूँ, और हो सके तो मैं अपने शादी का पिक मैं शेयर करूँगी आप लोगों के साथ। तो चलते हैं वीडियो शुरू करने। और प्लीज़ मेरे चैनल पर नए हैं कोई भी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है? तो चलिए मैं बता रही हूँ कि ये देख रहे हैं मिर्ची, ये बहुत तीखी मिर्ची है जो मैं आज ले रही हूँ। मैं एक ही ले रही हूँ और मिर्ची से ही मैं करूँगी आज स्नीजिंग। अगर स्नीजिंग पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलते हैं आज का स्नीजिंग शुरू करने, और इसे मैं जूम में आप लोगों को दिखलाऊंगी। देख सकते हैं कि स्टार्ट से ही ये मेरे आँखों में आंसू जैसे अब आने लगे। जैसा कि मैं बताई थी कि ये तीखी वाली मिर्ची है। गजब की तीखापन है, पूरे नाक से जाते हुए गले पे आ रहे हैं। आई होप आप लोग को बता पाती कि कैसा फील हो रहा है मुझे। मतलब इसकी स्मेल से ही कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है। अरे वाह, ऐसे तो मेरे सेब बन गए मिर्ची से।
मुच्छू की तरह मुझ। अरे ये क्या, यहाँ से टूट गए। अब देखती हूँ मैं यहाँ से, अब दोनों से। क्या तीखा बना रहे हैं इसमें, बहुत तीखी है। क्या बताऊं मैं आपको, क्या गजब की तीखापन है। एक मिर्ची आती है ना जो तीखा नहीं होती है, लेकिन ये तो तीखी वाली है ये। देखिए इसका मैं कवाड़ा बना दी। बिंदिया बोले चेरी लाके मारे शिकारी, हम हो गए तुम्हारी और देखिए लोग बिंदी लगाते हैं किसकी, और मैं यहाँ पे किसकी बिंदी लगाई हूँ। ये बिंदी के काम भी कर रहे, मैं यहाँ पे बीज से ही बिंदी लगा ली हूँ। सेम टू सेम गोल गोल एकदम बिंदी के शेप में ही है, पता भी नहीं चल रहा है एकदम। आप लोग गेस कर सकते हैं, लग रहा है ना दूर से। मैं येलो कलर की बिंदी लगाई हूँ, तो आप ये भी हैक्स ट्राई कर सकते हैं। ये अगर बिंदी येलो कलर की चाहिए, अगर पास में बिंदी ना हो येलो कलर की, तो आप लोग ये नुस्खा सॉरी बोल रही मैं, ये अपना सकते हैं। ये घर में मिर्ची के लेकर और यहाँ पे बिंदी लगाकर। सो गाइस, तो मैं रहने देती हूँ। एक्चुअली में मुझे मिलना था आपसे, आप लोग से, कि बहुत दिन हो जाते हैं मेरी वीडियो नहीं आती रहती है, तो मैं सोची कि कोई भी वीडियो ऐसा मैं बनाकर आप लोगों को दिखाऊं और कुछ बातें भी हो जाए। लाइव में आना चाह रही थी, लेकिन लाइव के लिए मेरे पास टाइम नहीं था, तो मैं सोची छोटा सा वीडियो ही बना लेती हूँ कोई चैलेंज का, और इसी के थ्रू मैं आपसे बातें भी कर लूँ। और ये भी मुझे बताना था कि मैं फिर से वंस अगेन बिहार जा रही हूँ, और फिर से बिहार से लौट के आने के बाद ही मेरी वीडियो आएगी। गाइस देख सकते हैं यहाँ पे मैं गिरा कर दिखा रही हूँ बिंदी को, देख सकते हैं ये बिंदी ऐसे चिपकी हुई है, निकलने का नाम नहीं ले रही है। ये वाह, मुझे बिलीव नहीं हो रहा है कि मिर्चा का मैं बिंदी लगा ली है। सो गाइज, तो आज का जो भी मैं वीडियो बनाई हूँ, जो भी मेरा चैलेंज था, मतलब स्नीजिंग चैलेंज, ये तीखी मिर्ची के साथ, तो कैसा बना है वो आप लोग कमेंट में बताइएगा। हाँ, और पसंद है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और वीडियो को मेरे फुल वॉच करिएगा। क्या है कि आप लोग फुल वॉच नहीं कर रहे हैं मेरी वीडियो को आजकल, क्योंकि वो अधूरा छोड़ना, मतलब नो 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 नो, अधूरा मत छोड़िए। तो मैं आप लोग का जो भी रिक्वेस्ट है, मैं आऊँगी घर से फिर, तो उसके बाद मेरी वीडियो आती रहेगी, कंटिन्यू आएगी, मतलब वीक में 2 वीडियो मैं ज़रूर डालूँगी। तो फिर मैं मिलूँगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, लॉट्स ऑफ लव।